किया ये क्यों किया। What a song baby song by Normax Sound Teacher Max yo yo बोला बच्चन जी एयरपोर्ट तो पहुंच गया हूं लेकिन अंदर नहीं जाने दे रहे। गए तभी हमको देखो रास्ते में क्या दिखा भाई, पूरी गाड़ी गिरी हुई है नीचे। और ये देखो ऊपर से पूरी खत्म है। खत्म, बाय बाय टाटा गुड बाय गया। मारुति है क्या ये? ऊपर से चिर गई है भाई, ऊपर से। तो प्रणव भाई को होटल ड्रॉप कर दिया, घर पे आ गया हूँ। अब करते हैं ब्रेकफास्ट, आलू का पराठा और दही। जा पागल है क्या? अबे तू क्या कर रहे हैं? और हो गया। गाइस कुणाली को पहली बार बड़े भाई वाली फील आ रही है, पहली बार लाइफ में। कैसा? वाह क्या सीन है। कैसा लग रहा है? मजा आ रहा है। हैं? मजा आ रहा है। पिटने में मजा आ रहा है।